Assalamu alaikum. This is Sadia Malik from OCLP, Office of Corporate Linkages and Placements at University of Management and Technology. Under the VN of President UMT, Mr. Ibrahim Hassan Murad has launched Right Impact, High Impact, Iconic Learning and Development Focus Virtual Career Week 2021 on the theme of Chasing the Dream Career 2030 to prepare the students and facilitate them to emerge as marketable graduates for the future world of work. There are myriad of career-related activities planned in this career week, including insightful workshops, induction sessions, recruitment drives, and multiple grooming and orientation sessions for the future leaders. Furthermore, this career week has also provided a platform to the corporate sector to introduce their companies to a diverse crowd of students, and to get a pipeline of talent as your workforce, as we have 25,000 students and 20,000 alumni. And they are not only their potential employees for the future, but their current consumers and future influencers as well. Talking specifically about today's theme, so today's theme is Shape Up Studio LinkedIn Profiling Workshop, whereby we have planned this session for the students of all disciplines. The purpose of the session is to make an impactful LinkedIn profile to secure a good job in market. Prior initiating the session, I would like to give a brief introduction about the speaker. Mr. Hassan Raza has 16 plus years experience specifically in HR. Currently, Hassan Raza is working in Emerald Labs as recruitment lead. PepTalk was established in 2020 as a non-profit CSR project of Pakistan. JobLink is focused on building leadership and to discuss different aspects of organizational culture with renowned people from corporate sector. They bring together advisors and speakers from some of the top organizations in the world. PepTalk Pakistan conducts regular webinars with distinguished guests from around the globe. This serves the purpose of marketing our speakers, the organizations they work at, and also serves as an initial contact to explore potential possibilities of inviting the speaker at one of our online webinars. Hassan Raza is an accomplished professional who has specialties in building and developing successful teams, developing or conducting competency-based talent assessment methodologies, challenging status quo, and managing change. So this was a brief introduction. Sir Hassan Raza, now over to you. The session is yours. Thank you. Thank you very much, Sadia Malik, for the warm welcome. Sir, I can't hear you. Sir Hassan. G, can you hear me, Sadia? Can you hear me now? Yes, I can hear you now. Great. So first of all, I would like to thanks to the management of UMT that they have invited me. And by the way, I am super excited today, and inshallah, we'll be having a wonderful session. So before starting the session, आपने जो अपना जो मुझे मेरा brief introduction दिया है, so I would like to tell me about myself. My name is Hassan Raza, HR for Human Resource and HR for Hassan Raza. I have total 16 years working experience in the field of HR. I have worked with different companies like Pell, Service Sales Corporation, City School, HKB/B-Street, and Elon. And currently I'm working as the head of HR at Emerald Labs. I'm also running my YouTube channel with the name of Pep Talk Pakistan. So what I am doing right now, I'm conducting interviews of different HR professionals. Unke saath main baat karta hoon, different topics pe hum discussion karte hain. Agar aap log YouTube pe search karenge Pep Talk Pakistan, to mera channel wahan par aayega. So please do subscribe, that you can also follow me on LinkedIn. अब हम बात करते हैं कि जो आज का हमारा टॉपिक है. बाय द वे, आई एम आल्सो द होस्ट ऑफ आई हैव होस्टेड मेनी शोज ऑन सोशल मीडिया, और अल्हम्दुलिल्लाह आई एम एंजॉयिंग व्हाट आई एम डूइंग राइट नाउ. फॉर मी, रिक्रूटमेंट इज अ पैशन. हम टॉपिक में
तो जरूर डिस्कशन करेंगे, लेकिन सबसे पहले जो मेरा क्वेश्चन है आप सबसे वो ये है कि आप क्या समझते हैं कि नौकरी क्यों नहीं मिलती? आई बिलीव दैट हमारे यहाँ जितने जो हमें लोग अभी जिन्होंने ज्वाइन किया हुआ है वो सारे ही जो फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं, तो आई वुड लाइक टू नो योर ओपिनियन. अच्छा, बाय द वे, मेरे सेशन में लोग जो पार्टिसिपेट करते हैं, मैं ये चाहता हूँ कि लोग पार्टिसिपेट करें, बोलें जरा, ताकि हम एक दूसरे से सीख सकें. तो हम लिंक्डइन के ऊपर जरूर बात करेंगे, आज हमारा टॉपिक भी है, लेकिन पहले मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि व्हाट इज द मेन रीजन जो आपको लगता है कि नौकरी क्यों नहीं मिलती हमें? एनीवन? आवाज नहीं आ रही भाई किसी की मुझे, प्लीज बोलें क्या रीजन है, क्यों नौकरी नहीं मिलती स्टूडेंट्स? या प्लीज स्पीक. अस्सलाम वालेकुम सर. जी, अपना इंट्रोडक्शन दे दें थोड़ा सा और बता दें कि क्या है. जी सर, आई एम जैमन अलीश फ्रॉम यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी, यूएमटी, एंड आई एम डूइंग करंटली मैकेनिकल इंजीनियरिंग 8th semester. आई थिंक मुझे लगता है कि लोग अप्लाई नहीं करते पहली बात कि हमें जॉब मिलेगी या नहीं मिलेगी, और जो अप्लाई करते हैं वो ठीक से प्रिपरेशन करके नहीं जाते. और इसके अलावा एक माइंडसेट बना हुआ है कि जो जॉब है वो प्री सिलेक्टेड होती है और रेफरेंस की बेस पे मिलती है. वाह, क्या बात की आपने, बिल्कुल सही जो पॉइंट मैं जिस पर पहुंचना चाह रहा था उसी के मुताबिक ही आपने बात की है. और कोई और रीजन जो आपको लगता है कि है, कोई और, एनीवन? जी बिलाल खान, आपने हैंड रेस किया हुआ है, यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड यू कैन टॉक. मेरी स्क्रीन आपको नजर आ रही है, आप सबको लिंक्डइन ये जो मेरे स्क्रीन शेयर की है अभी? यस यस जी, ठीक है, ओके. जी प्लीज बिलाल खान. बिलाल, यू देयर? मैम, मैं It's like I'm here now. I wasn't able to unmute myself. Okay, fine. Yes, my name is Gaurfan and I'm going to be doing MBA from here. The reason that the people are not getting jobs are what I think is that मोस्टली क्या होता है कि आजकल ज्यादातर इंटरनल हायरिंग हो जाती है, जिसकी वजह से लोग अप्लाई तो करते हैं क्योंकि उनको अपनी डिजायर्ड अदर पोजीशन मिल भी जाती है, लेकिन द रीजन दे आर नॉट गेटिंग इट बिकॉज ऑफ द इंटरनल हायरिंग. पीपल गिव देयर एड्स ऑन सोशल यू नो वेबसाइट्स लाइक लिंक्डइन और रोजी.टीके, बट द जॉब हैज ऑलरेडी बीन प्री डिसाइडेड कि वो किसको मिलनी है, क्योंकि कैंडिडेट उनके पास ऑलरेडी होता है. सो जस्ट टू शो के वो पोस्ट ओपन है तो वो उसको पोस्ट कर देते हैं, लेकिन वो होती किसी के पास है ऑलरेडी. वैलिड कंसर्न है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं. कोई और, एक हम और डिस्कशन किसी की कोई करना चाहे. जी मैं सर, आई एम स्टूडेंट ऑफ आर्किटेक्चर इन यूएमटी. सर, अकॉर्डिंग टू मी ज्यादातर एक जो बहुत कंसर्न है वो ये भी है कि हम फील्ड से बहुत आउट पढ़ाते हैं बच्चों को. लाइक हम जो चीज इस टाइम मार्केट में चल रही है वो हमारे करिकुलम में नहीं है. करिकुलम में जब हम मार्केट में जाते हैं किसी जॉब के लिए तो जो हमसे स्किल्स डिमांड होती हैं वो स्किल्स तो हमने पढ़ी नहीं है. हम तो आज तक सिर्फ मिस्टर चिप्स ही पढ़े हैं. तो आई गेस वो जो एक करिकुलम का चेंज होना है, दैट इज अ मेजर कंसर्न फॉर द यूथ टू गेट जॉब्स, क्योंकि हमारे पास वो स्किल्स ही नहीं है जो डिमांड जो मार्केट में डिमांड हो रही है. वैलिड पॉइंट, वैलिड, ठीक है. मेरे ख्याल है कुछ और लोगों के भी हाथ रेज किए हैं लोगों ने. आई मीन टू वांट अस्सलाम वालेकुम सर. जी वालेकुम सलाम. जी बेटे. सर, माय नेम इज पांजमजद. आई एम डूइंग बीएस अकाउंटिंग फ्रॉम यूएमटी एंड इट्स 6th semester. सर बेसिकली सर रीजन ये है कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं हम लोग प्रैक्टिकल वर्क नहीं है, मतलब हम लोग स्टडी जरूर कर रहे हैं लेकिन प्रैक्टिकल स्टडी नहीं कर रहे, जो बेसिक रीजन आ रही है, जिसकी वजह से जब आप फील्ड के अंदर जाते हो तो वो टोटली डिफरेंट फेज होता है आपकी लाइफ का, और वहाँ पे एक टोटली डिफरेंट एक माइंड सेटअप चाहिए. एज कम्पेयर टू जो बुक्स के अंदर हम लोग स्टडी करते हैं, जो लेक्चर्स हम लोग स्टडी करते हैं, उसके अंदर एक कम्प्लीटली डिफरेंट चीजें पढ़ाई जाती हैं.
लेकिन अब जब प्रैक्टिकल वर्क करते हो तो उन चीजों को आप डिफरेंटली ऑब्जर्व करते हो अपनी लाइफ के अंदर. तो सर बेसिकली प्रैक्टिकल वर्क की कमी है पाकिस्तान के अंदर एज कम्पेयर टू इन अदर कंट्रीज. अगर हम यूरोप वगैरह में देखें तो वहाँ पे प्रैक्टिकल स्टडी ज्यादा दी जाती है, मतलब स्टूडेंट्स के लिए इंटर्न्स करना बहुत ज्यादा जरूरी है, स्टूडेंट्स के लिए प्रैक्टिकल वर्किंग होती है, प्रोजेक्ट्स इस तरह के होते हैं क्योंकि प्रैक्टिकल वर्किंग उसके अंदर शामिल होती है. लेकिन पाकिस्तान के अंदर इस तरह का कोई भी सिस्टम नहीं क्रिएट किया जा रहा, कोई प्लेटफॉर्म नहीं है जहाँ के अंदर वहाँ पे प्रैक्टिकल स्टडी के साथ की जाए. आप सबके जो पॉइंट्स हैं ये बिल्कुल वैलिड हैं. जी कोई और भी ऐड करना चाहता है प्लीज. I'm happy and excited. माशाल्लाह आई रियली लाइक दैट कि लोग जो हैं वो ऐड कर रहे हैं, बच्चे जो हैं. प्लीज आई एम हियर टू हेल्प एंड सपोर्ट यू सर. आई एम अ स्टूडेंट फॉर आर्किटेक्चर यूएमटी का. तो सर वन ऑफ द रीजंस इज के जैसे सबसे पहले हमारे भाई ने बात की कि भाई जॉब्स पहले से दे दी गई होती हैं और दूसरे लोगों को, तो लोग इस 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 डर से भी नहीं करते कि जॉब तो पहले से किसी को दे दिए, लोग ट्राई नहीं करते, वो उस अपॉर्चुनिटी को बिल्कुल भी मिस कर देते. आपका पॉइंट बिल्कुल ठीक है. अब मैं जरा आंसर करना चाहूंगा और मैं आपको मेन ऑब्जेक्टिव भी अपना बताना चाहूंगा कि मैंने आप लोगों से पूछा क्यों ये. देखिए सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मैं हमेशा से क्योंकि मैं मुझे 16 साल हो गए एचआर में काम करते हुए और हमेशा मेरी कोशिश ये रही है कि फ्रेश ग्रेजुएट्स को मौका दिया जाए. आई एम वेरी एक्टिव ऑन सोशल मीडिया. आप लिंक्डइन पे अगर आप देखेंगे तो लिंक्डइन पे आपको मेरा प्रोफाइल नजर आएगा. तो मेरी ज्यादातर जो पोस्ट होती है वो फ्रेश ग्रेजुएट्स रिलेटेड. एक मैंने पोस्ट लिखी थी जो कि मैं आप लोगों को बता दूं, वो पोस्ट ये थी कि डोंट कंसीडर फ्रेश ग्रेजुएट्स एज मिस्टर नॉल, डोंट गिव देम टफ टाइम इन एन इंटरव्यू, प्लीज फैसिलिटेट देम. हमारे यहाँ माजर के साथ सारी ऑर्गेनाइजेशन में नहीं, कुछ ऑर्गेनाइजेशन में टफ टाइम मिलना स्टार्ट हो जाता है इंटरव्यू में. जो है कुछ लोग उनकी आदत होती है कि यार हम जरा टफ इंटरव्यू लें, तो वो जो फ्रेश ग्रेजुएट बच्चा होता है उसको कॉन्फिडेंट वैसे ही शिक्यू रहता है. अच्छा दूसरा भी आपने एक बड़ा पॉइंट बड़ा अच्छा रेज किया कि सर ये इंटरनल रेफरेंस होते हैं, सिफारिश है, ये इस तरह की चीजें. देखिए मैं आपको एक चीज कंफर्म करके बता रहा हूँ. मैं आपसे अपनी स्टोरी भी थोड़ी शेयर करूंगा फिर हम लिंक्डइन प्रोफाइलिंग के ऊपर भी काम करेंगे. हमारा मुझे ना पोलियो है और मैं 2005 में अपना करियर स्टार्ट किया था. तो 2005 में सोशल मीडिया इतना स्ट्रॉन्ग नहीं था, बड़ी मुश्किलात होती थी, प्रॉब्लम होती थी. और मैं खैर डिफरेंट जगहों पे जाके अपने हार्ड जो कॉपीज हैं जो सीवीज की वो मैं जाके शेयर करता था. तो मेरा कोई रेफरेंस नहीं था, यकीन माने मेरा एक रेफरेंस था लिटरली आज मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, और रेफरेंस वो था मेरी अल्लाह ताला की जात. 110% मेरा बिलीव तब भी था और आज भी मेरा बिलीव है. जो आप लोग ये सोचते हैं ना कि यार हमें वो बंदा जॉब दिलाएगा या ये हेल्प करेगा या ये सपोर्ट करेगा, ऐसा कुछ नहीं है. आपकी जात जो आपका स्ट्रॉन्ग रेफरेंस है ना वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की पाक जात है. हम आजकल ना हम लोगों के पीछे भागते हैं जिसकी वजह से हमें ज्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं. हम क्या करते हैं, हम उसको फोन करते हैं, हम उसको कॉल करते हैं. यार जो एक्चुअल जात है जिसने आपको जॉब दिलानी है, मतलब हम उसे उसी जात से रابطہ नहीं करते. तो एक आपने अपने जहन में ये मेरा एक यूट्यूब पे ये एक वीडियो भी पड़ी है तो आप देख सकते हैं जिसके ऊपर मैंने ये लिखा हुआ है कि भाई आपकी जॉब का रेफरेंस सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की जात है, तो आपने उससे रابطہ करना है. अच्छा दूसरा एक ये है कि जी आपने ये कंसर्न इसके अंदर शुरू किया कि जी हमारा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस उस तरह से नहीं होता, हमें प्रॉब्लम्स आती हैं. देखो बेटा बहुत सारी चीजें जो है ना मैंने भी वक्त के साथ साथ सीखी. मैंने भी वो चीजें नहीं पढ़ी थी, मुझे भी नहीं पता था ऑफिस पॉलिटिक्स क्या होती है, मुझे भी नहीं पता था कि कम्युनिकेशन किस तरह से करनी होती है, मुझे भी नहीं पता था कौन सी चीज कैसे किसी को एड्रेस करनी है. तो विद द पैसेज ऑफ टाइम मैंने आके प्रैक्टिकल यहाँ पर अपनी लाइफ में आके सीखी. लेकिन मैंने एक चीज ऑब्जर्व कर ली थी जब मैं यूनिवर्सिटी में था, मैंने एक चीज सीख ली थी कि यार अगर मैंने आगे बढ़ना है तो मेरी जिंदगी में ना एक मेंटोर होना चाहिए जो मुझे गाइड करे, जो मुझे बताए कि ये क्या. और मुझे अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की फजल व करम से बड़े अच्छे मेंटोर मिले. अच्छा मेंटोर जरूरी नहीं है कि वो आपका कोई मतलब कोई प्रोफेशनल बंदा हो. आपका मेंटोर आपके फादर हो सकते हैं, आपकी मदर हो सकती है,
आपको कोलीग भी हो सकता है, मतलब एक डिपेंड्स ऑन, लेकिन मेंटोर का आपकी लाइफ में होना बहुत जरूरी है। और तीसरी चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट है, लोग क्या कहेंगे, मुझे नौकरी नहीं मिली, मुझे जॉब नहीं मिली, इतना पैसा लगा लिया, खानदान वाले क्या कहेंगे, वो देखो ना पुप्पो की बेटी, वो देखो ना चाचू का बेटा कहाँ पहुंच गया है और मैं कहाँ रह गया हूँ। एक चीज मैं आपको बता दूं, आपका रिस्क कोई बंदा नहीं छीन सकता, ना आपको कोई रिस्क इस तरह से दे सकते। मैंने आपको बताया कि अल्लाह ताला की जात जो है वो बेस्ट रेफरेंस। तो एक जो आपके जेन में ख्यालात आते हैं ना, यार देखो वो मेरे दोस्त था उसको जॉब मिल गई, जो मेरा जो मेरी कजन थी उसको जॉब मिल गई, बच्चों अपने आप को कंपेयर करना दूसरों से खत्म कर, ना कंपेयर किया करें अपनी लाइफ में, कुछ नहीं होना, क्योंकि अंदर से अगर आप उड़ते रहेंगे या प्रॉब्लम जिस तरह से ख्यालात आते रहे कि नथिंग गोना हैपन टू यू, ओवर थिंकिंग नहीं करनी है, ज्यादा नहीं सोचना है, फोकस जो है वो अपना रखना है पॉजिटिव एनर्जी में। तो अब हम अपना सेशन स्टार्ट करते हैं, जरा हम अपने सेशन के ऊपर बात करते हैं। सो आप मेरी बातों से मुत्तफिक हैं तो मुझे प्लीज बताइए। जी, कैन यू हियर मी एनीवन? यस श्योर सर। यस, तो आपको समझ आ गई है कि क्या है, आगे किस तरह से करना है, रेफरेंस क्या है और किस तरह आपकी होनी चाहिए। सो आप लोगों को मेरी प्रोफाइल नजर आ रही होगी और आप देख सकते हैं। अच्छा, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें इसके अंदर हैं कि आपकी जो प्रोफाइल है लिंक्डइन पे वो, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मुझे जो अपॉर्चुनिटीज मिली हैं आज तक, जो मुझे अपॉर्चुनिटीज मिली हैं उसमें लिंक्डइन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। लिंक्डइन ने मेरा ख्याल है कि मेरी करियर में कुछ 2-3 अपॉर्चुनिटीज जो है वो मुझे लिंक्डइन के थ्रू मिली, और मैंने भी जो लिंक्डइन था अपने एक मेरे मेंटोर हैं उनसे मैंने सीखा कि लिंक्डइन को किस तरह से यूज करना है। एक चीज तो बच्चों मैं आपको ये बता दूं कि लिंक्डइन जो है ये डिफरेंट जो सोशल मीडिया की जो वेबसाइट्स हैं, फॉर एग्जांपल इंस्टाग्राम फेसबुक जो प्लेटफॉर्म है उनसे ये बिल्कुल डिफरेंट है। ये एक प्रोफेशनल फोरम है, ये जो है ये बिल्कुल भी पर्सनल लेवल पे उस तरह से ये नहीं, इट्स अ प्रोफेशनल फोरम। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके लिए है आपकी प्रोफाइल में वो है आपकी पिक्चर। आप ये देखेंगे जो मैंने अपनी पिक्चर लगाई हुई है, अब इसमें इसके अंदर आप ये देखेंगे कि ये एक प्रोफेशनल पिक्चर है। हमारे यहाँ होता क्या है, लिटरली मैं आपको बताऊं, मैं अभी भी देखता हूँ हमारे यहाँ, बल्कि काफी जो सीनियर लेवल के लोग हैं या कॉर्पोरेट के भी हैं, इवन स्टूडेंट्स भी हैं, वो क्या करते हैं अपनी सेल्फीज लगा देते हैं। इवन के कुछ जगहों पे ऐसा भी हुआ कि किसी ने कोई शादी अटेंड की तो दूल्हे की पिक्चर और अपनी पिक्चर साथ लगा दी, तो उससे जो एक इम्पैक्ट है ना, जो जो भी रिक्रूटर आके देखेगा तो वो उसके जहन में एक इम्प्रेशन उस तरह से जाएगा नहीं, वो कहेगा यार ये शायद सीरियस कैंडिडेट नहीं है, नॉन सीरियस है। तो आपकी पिक्चर बड़ी प्रोफेशनल होनी चाहिए, फॉर्मल होनी चाहिए, आप की जो ड्रेसिंग है, जो कलर कॉम्बिनेशन जो आप पिक्चर में खिंचवाएं वो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो मैं जरा आप लोगों की भी इसके ऊपर राय जानना चाहूंगा कि आप लोग क्या सोचते हैं कि क्या पिक्चर सेल्फी की होनी चाहिए या पिक्चर जो है वो फॉर्मल होनी चाहिए। एनीवन? आई थिंक पिक्चर फॉर्मल होनी चाहिए। फॉर्मल पिक्चर को आप लोग किस तरह डिफाइन करते हैं कि फॉर्मल पिक्चर क्या है, मतलब क्या अटायर होना चाहिए, व्हाट डू यू थिंक? एनीवन? यस सर। सर फॉर्मल पिक्चर बेसिकली ऐसी पिक्चर होती है जिसमें आपका जो है वो अकॉर्डिंग टू फॉर्मेट उसका जो हो वो फॉर्मल हो, जैसे व्हाइट हो जाए या ब्लू हो जाए, या उसके अलावा आपका जो जो स्टाइल हो वो आपका फ्रंट फेसिंग हो, आपका फेस बिल्कुल ठीक नजर आ रहा हो, बिल्कुल, और आपके जो कलर वो एक्यूरेट हो। हाँ, एक चीज मैं और ऐड करता, चलो देखें आपने अगर लेट्स सपोज दाढ़ी रखी हुई है तो आपका प्रॉपर दाढ़ी का कट होना चाहिए,
आपकी जो कटिंग है वो अच्छी दिखनी चाहिए, जो ड्रेसिंग है आपकी अच्छी फॉर्मल ड्रेसिंग जो है, आप बिल्कुल नीट लगने चाहिए। अब हमारे यहाँ माजरत के साथ कुछ बच्चे इस तरह की पिक्चर्स जो है वो अपलोड करते हैं, जिसकी वजह से काफी प्रॉब्लम जो है ना वो आती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपकी पिक्चर है, ठीक है, तो आपने पिक्चर अपनी फॉर्मल जो है वो रखनी है। अच्छा, आपको ये पीछे एक पोस्टर नजर आ रहा है बैकग्राउंड का, अब ये देखेंगे तो लिखा हुआ है हसन द पाकिस्तान। अच्छा, अब आपने करना क्या है, जब आप पिक्चर जो है वो कर ले, पिक्चर जब आप लगा ले, तो उसके बाद पीछे बैकग्राउंड पे आपकी जो है ये पोस्टर कोई अच्छा सा होना चाहिए। अब आपका सवाल मुझसे ये होना चाहिए कि सर आप तो एक्सपीरियंस, आपने तो ये लगा लिया, तो हम फ्रेश ग्रेजुएट, हमें बताइए कि हम क्या करें। तो मैं आपसे पूछता हूं कि आपको क्या लगता है कि लेट्स सपोज अगर एक बैक पे आपने एक पोस्टर लगाना है, मतलब इस तरह से बैकग्राउंड लगाना है जो कि हम फेसबुक पे भी लगाते हैं, इस तरह से भी करते हैं, तो आप क्या समझते हैं कि एक फ्रेश ग्रेजुएट को आपकी नजर में, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि बैकग्राउंड में अगर इस तरह के कोई लगानी है चीज, तो आपके जहन में क्या चीज आती है, क्या करना चाहिए? एनीवन जी, अस्सलाम वालेकुम हसन भाई, आई जस्ट वांट टू आस्क कि हम इसके अंदर कुछ पर्सनल ट्रेट्स हैं या कोई पर्सनल स्किल्स हैं या कोई हमारा प्रीवियस एक्सपीरियंस है, क्या हम उसके अंदर वो चीजें इसके अंदर कुछ ऐड ऑन कर सकते हैं? वो हसन, वो हम नीचे जो एक हमारी समरी आएगी ना वो उसके ऊपर आप कर सकते हैं। इसके ऊपर एक स्क्रीनशॉट हल्का सा हमने अपने बारे में बनाना है। फॉर एग्जांपल अगर कोई एचआर में है स्टूडेंट और वो अपना करियर स्टार्ट करना चाहता है, तो मतलब अब ये एक टैगलाइन है, अब डिफरेंट टैगलाइंस अवेलेबल हैं गूगल पे, तो वो आप जाके देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप ये कह सकते हैं कि जी फॉर मी HR is not a profession, HR is a passion. तो ये right side पे एक tagline आ जाएगी आपकी और आपका नाम आ जाएगा। इस तरह recruitment के ऊपर आप different tag ले देंगे, तो वो आप जब देखेंगे ना, तो फिर recruiter जो है वो देख रहे हैं यार ये तो मतलब इसका interest है recruitment में, अगर कोई वो position है HR में अगर उसमें कोई tagline लिखी है, तो ये आपके लिए जरूरी है। लेकिन ये भी एक professional होनी चाहिए, और आपका एक brief introduction जो है वो नीचे मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है वो कर सकते हैं। अच्छा, उसके बाद जी हसन साहब, सॉरी टू इंटरप्ट यू, इफ अ फीमेल पार्टिसिपेंट डज नॉट वांट टू शो हर पिक्चर देन व्हाट शी शुड डू? अगर फीमेल्स पिक्चर्स नहीं अपनी शो करना चाहती, तो फिर ठीक है वो ना लगाए पिक्चर, आई मीन इट डिपेंड्स, ठीक है, आई मीन वो अपनी ये पिक्चर जो है वो ब्लैक छोड़े जरूरी नहीं होता, और ना ही हमें कोई रेज्यूमे में भी कोई हमें कोई लॉ हमारा कुछ इस तरह से ऐसा कुछ नहीं है। और बल्कि मैं तो ये एडवाइस भी करूँगा कि हमें ज़्यादातर जो पिक्चर्स हैं, अगर कोई समटाइम कुछ फेक रिक्रूटर्स होते हैं दे वांट कि हमें सीवीज के साथ पिक्चर्स भी जो है वो भेजे, तो अगर आप अनकम्फर्टेबल हैं या पिक्चर नहीं लगाना चाहते तो आप ना लगाएं, आई मीन इट्स ओके, कोई वो ये नहीं है कि 100% की जी आप लोगों ने जो पिक्चर है लगानी, लेकिन मेल आई थिंक दैट वो लगा सकते हैं, लेकिन बहुत सारी फीमेल्स भी जो हैं वो कर रही हैं जी। ओके, थैंक यू सर जी। उसके जी सर, कैन वी यूज आवर यूनिवर्सिटी यू नो लोकेशन एट आवर बैकग्राउंड? हाँ, यूनिवर्सिटी की भी आप बैकग्राउंड पे लोकेशन कर सकते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम आपने एक टैगलाइन बेटा अपनी बनानी है कि वो टैगलाइन क्या हो सकती है, वो अब आपने उस पर सोचना है कि डिफरेंट टैगलाइंस अवेलेबल हैं, आपको अच्छा क्या लगता है जिस फील्ड से रिलेटेड आप हैं, फिर आप थोड़ा सा अपने बारे में UMT का बता दें कि मैं UMT में इस तरह से ये कर रही हूँ, मतलब लोकेशन है, मतलब इस तरह थोड़े सा अपना इंट्रोडक्शन बता दें कि मैंने वहाँ पे ये किया, हल्का सा यहाँ पर चीजें जो है वो आपने अपनी यहाँ पर लिख के बतानी, क्योंकि बहुत सारी चीजें नीचे जो अबाउट में आएंगी तो वहां पर आपने जो है वो डिटेल में देनी, यहाँ पर आपने थोड़ा सा स्नैपशॉट जो है वो आपने यहाँ पर देना। ओके जी। अच्छा, अब हसनैन का एक क्वेश्चन था कि हसन भाई ये समरीज और ये सारी चीजें किस तरह से हमने डाली, अब आप देखिए यहाँ पर आपको ना अबाउट नजर आ रहा है, अब ये अबाउट के अंदर आपको आपकी जो अकॉम्प्लिशमेंट्स है, अब फॉर एग्जांपल, अच्छा हमारे यहाँ होता क्या है कि हम इतनी लंबी चीजें लिख देते हैं, ठीक है
अच्छी बात है, लिखनी चाहिए, लेकिन बट बहुत सारी जगहों पे ये देखा गया है जो रिक्रूटर है, जो एचआर के लोग हैं, वो हार्डली कोई 40 सेकेंड 50 सेकेंड एक मिनट का कह लें वो सीवी देखते हैं, उनके पास इतना टाइम नहीं होता। तो आपने क्या करना है, आपने जो अपने करियर की जो अकॉम्प्लिशमेंट्स हैं, अब आपके केस के अंदर ये आएगा जो हमारे स्टूडेंट्स हमें देख रही है, जो यूनिवर्सिटी के अंदर जो आपने अचीव किया है, मतलब फॉर एग्जांपल आप टीचर असिस्टेंट रहे हैं, किसी की प्रेजेंटेशन आपने, सब्जेक्ट की प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी, कहीं किसी के मार्क्स बड़े अच्छे थे, तो वो आपने उसके अंदर जो है डालने हैं। जैसे मेरे करियर अकॉम्प्लिशमेंट्स के अंदर मैंने स्पेशलिटीज अपनी डाली है, बिल्डिंग एंड डेवलपमेंट सक्सेस टीम, एम्प्लॉयमेंट ब्रांडिंग, ये चीजें जो है ना वो डालने, क्योंकि रिक्रूटर जब आएगा, जो एचआर वाला जब भी आपका सीवी देखेगा, तो सबसे पहले इसके अंदर जो है वो आपकी समरी को पढ़ेगा। तो आपने क्या करना है, आपने इसको अपडेटेड रखना है। अच्छा, एक चीज और थी वो इसके अंदर ऑलरेडी मेंशन थी, और वो ये है, देखें ये यहाँ पर आप सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में जाएंगे, तो यहाँ पर आप विजिबिलिटी पे आपने प्रेस करना है। विजिबिलिटी पे जब आप प्रेस करेंगे तो आपको ये डिफरेंट जो है यहाँ पे सेक्शंस नजर आएंगे। अब आपने करना क्या है, अब आपने करना है, क्योंकि मैंने उसको ओके किया हुआ है तो यहाँ पर वो शो नहीं हो रहा, तो आपने क्या करना है, आपने एक मिनट, आपने यहाँ पर इसको ओके कर देना है, तो यहाँ पर आपको राइट साइड पे ये एक यहाँ पे बटन नजर आएगा, इसका मतलब है कि यू आर लुकिंग फॉर अ जॉब ओपन टू शेड हायरिंग एंड अट्रैक्ट क्वालिफाइंग कैंडिडेट्स। इसमें एक ये है कि आप अगर जॉब ढूंढ रहे हैं, तो लिंक्डइन मेरा डिफरेंट अकाउंट्स है, बिकॉज आई एम वर्किंग इन सॉफ्टवेयर हाउस, तो हम लोग लिंक्डइन रिक्रूटर भी यूज कर रहे हैं और बाकी सारी चीजें हैं। तो प्रोफेशनली जब आप लिंक्डइन रिक्रूटर यूज करते हैं, तो एज ए रिक्रूटर ये अब ओपन टू, अगर मैंने ये टैग ओपन कर दिया कि मैं अपॉर्चुनिटी देख रहा हूँ, तो मेरा प्रोफाइल सबसे ऊपर जो है वो उसके पास आ जाएगा। यार अगर वो देखेगा कि रिक्रूटमेंट लीड कोई बंदा अपॉर्चुनिटी सिस्टम करंट एक्टिव, देखो हमारे पास, हमारे यहाँ दो तरह के कैंडिडेट्स होते हैं, एक है एक्टिव कैंडिडेट और दूसरा होता है पैसिव कैंडिडेट। जो एक्टिव कैंडिडेट्स है वो हमें पता चल जाए स्टिल लुकिंग फॉर अ जॉब, तो इसको मैंने, वैसे बाय द वे आई एम नॉट लुकिंग फॉर अ जॉब, लेकिन क्योंकि आप लोगों को दिखाने के लिए मैंने इसको ओके किया था। तो ये नीचे लिखा हुआ आ रहा है ओपन टू वर्क ओनली रिक्रूटर्स, इसका मतलब है कि जो रिक्रूटर्स हैं वो सिर्फ इस प्रोफाइल को देख सकते हैं अगर मैं कोई अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहा हूं। यानी आप आके कोई भी आम बंदा मेरे प्रोफाइल पे आएगा तो उसको ये मैसेज नहीं शो होएगा, उसको ये मैसेज नहीं शो होएगा, क्योंकि उसके पास वो डिफरेंट अकाउंट्स जो हैं वो नहीं है। अच्छा, अब आप लोगों ने करना क्या है, यहाँ पर आप लोगों ने अपनी जो डिटेल है वो डालनी है। अच्छा, एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो है आप लोगों के कनेक्शन, आप लोगों ने किन लोगों को ऐड करना है, ये आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है। अब देखें मिसाल के तौर पे एचआर के लोग हैं, रिक्रूटर हैं, आई मीन आपकी अपनी यूनिवर्सिटीज के जो डिफरेंट लोग हैं उनको आप ऐड कर सकते हैं, डिफरेंट प्रोफेशनल्स को आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन एक दिन के अंदर एक लिमिट है। आप अगर ज्यादा कनेक्शन रिक्वेस्ट सेंड करेंगे तो क्या होएगा, अगर वहां से उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया कि जी मैं तो जानते ही नहीं जिसको आपने रिक्वेस्ट भेजी, तो आपका लिंक्डइन का अकाउंट ब्लॉक भी हो सकता है। तो आपने बड़ी सोच समझ के उन लोगों को कनेक्शन रिक्वेस्ट भेजनी है जो कि आपका कनेक्शन जो रिक्वेस्ट है अब एक्सेप्ट कर ले। अच्छा, अब हमने जरा अबाउट की बात की, अब हम आ जाते हैं फीचर्ड पे। आपको ये फीचर्ड पे नजर आ रहा होगा कि ये मैंने, क्योंकि डिफरेंट लोगों के जो इंटरव्यूज हैं वो मैंने किए हैं और यहाँ पर मैंने फीचर डाले, यानी कि फॉर एग्जांपल मेरी जो अचीवमेंट्स हैं, जो कि देखिए सोशल मीडिया में आज का जो दौर है बच्चों, वो ये दौर है कि जो दिखता है वो बिकता है। तो आपको अपनी पर्सनल ब्रांडिंग के ऊपर बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है, और लिंक्डइन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी पर्सनल ब्रांडिंग पे। तो आपने करना क्या है, यहाँ पर इसके प्लस पॉइंट पे क्लिक करना है, अच्छी पोस्ट जो लिंक्डइन पे है वो आपने डालनी है, आर्टिकल्स कोई है वो आपने यहाँ पे डालने हैं, कोई लिंक्स हैं वो डालने, कोई मीडिया
की जो कोई भी जो फोटोज हैं या इवन कोई वीडियो है वो आपने यहाँ डालनी है। अब होगा क्या, अच्छा यहाँ पर आप होगा कि रिक्रूटर आएगा, वो सबसे पहले देखेगा यार इसकी पिक्चर कैसी है, इसका बैकग्राउंड कैसा है, अच्छा इसने इसका नाम पूरा आ रहा है। अच्छा एक और चीज वो है ये टैगलाइन, ये देखिए मैंने लिखा हुआ है टैलेंट स्काउट एंड ऑलवेज इन अ हंट फॉर सुपरस्टार्स। तो जब आप एडिट में आएंगे तो एडिट में जब आप आएंगे तो आपको ये हेडलाइन नजर आ रही है, तो ये हेडलाइन आपने अपने जरूर डाले क्योंकि आई एम इन रिक्रूटमेंट एंड आई एम डूइंग रिक्रूटिंग almost on, मेरा ख्याल है कि 24/7 ही चल रहा होता है क्योंकि इतनी ज्यादा positions हैं technical हमारे पास कि मैं सारा दिन यही काम कर रहा होता हूँ। So headline के लिए फिर मैंने ये देखा कि यार जो मेरी audience है वो किस तरह से जो है वो मुझे approach करेगी और उनको कैसे लगेगा यार कि ये एक बेहतरीन recruiter है, तो मैंने अपनी जो tagline है वो भी रखी हुई talent scout always in a hunt for superstar। तो आपने अपनी जो headline है वो अब आपने सोचनी है कि वो क्या होनी चाहिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करता है। उसके अलावा जब आप नीचे देखेंगे तो ये आपको डिफरेंट डैशबोर्ड नजर आ रहेगा, इस डैशबोर्ड के अंदर आप देख सकते हैं कि किस किन लोगों ने आपकी जो प्रोफाइल है वो विजिट की है, उसके अलावा जो पोस्ट है जो डिफरेंट पोस्ट आप डालते हैं वो चलिए फॉर एग्जाम्पल मैंने अपनी पोस्ट डाली है, अगर आप चाहते हैं आपकी जो पोस्ट है ना वो बड़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ट्रैफिक बिल्ड करने में, तो आपने किस किस्म का मटेरियल डालना है वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्योंकि जो मटेरियल आप डालेंगे उस किस्म की ट्रैफिक आपकी तरफ अट्रैक्ट होगी। अब ये मैं आपको ये बता दूं कि लिंक्डइन लाइव मैं करता हूं, इसमें एक हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं अनस अहमद, वाइस प्रेसिडेंट एचआर वेंचर डाइव, उनके साथ मैंने सेशन किया था 2 दिन पहले। लिंक्डइन लाइव की एक्सेस पाकिस्तान में बड़े कम लोगों के पास है, तो एक उनमें से मैं भी हूँ कि मैं लिंक्डइन लाइव जो करता हूँ। इसके अलावा ये डिफरेंट पोस्ट जो है वो हम मैं ऑलमोस्ट ऑन डेली बेसिस सोशल मीडिया पर डालता रहता हूँ, जिससे ये होता है कि जो ट्रैफिक है वो मेरे जो लिंक्डइन की जो प्रोफाइल है लोग ज्यादा विजिट करते हैं और मुझे पोजिशन फिल करने में बड़ी आसानी होती है। अच्छा एक दो चीजें मैं आपको इसमें भी बताऊंगा, उसके बाद फिर हम थोड़ा सा हम जरा बात। अच्छा सर एक चीज मैं भी पूछना चाह रही थी, सॉरी टू इंटरप्ट यू, कि अभी ये आप बात कर रहे थे लिंक्डइन अपडेट्स की पोस्ट की, तो हाउ ऑफन शुड वी पोस्ट लिंक्डइन अपडेट्स? या इसका कोई एग्जैक्ट टाइम कोई इस तरह तो नहीं है कि ड्यूरेशन के किस तरह करना चाहिए। अगर आप मेरी बात करें तो आई एम वेरी एक्टिव ऑन सोशल मीडिया, मैं तो ऑलमोस्ट 2 से 3 दिन के बाद जो है वो डिफरेंट जो है वो पोस्ट मैं लगा देता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा जो है वो मुझे तो काफी अच्छा रिस्पांस मिलता है। मेरी ज्यादातर जो पोस्ट होती हैं वो उर्दू में होती हैं क्योंकि हमारे यहाँ ज्यादातर लोग जो है वो उर्दू में अच्छे होते हैं, तो मैंने उनको आसान मैसेज क्योंकि इन द एंड आपके लिए इम्पोर्टेंट है आपका मैसेज जो आप ऑडियंस को पहुंचा रहे हैं, तो मैं ये समझता हूँ कि जो उर्दू में जब हम पोस्ट जब देते हैं तो वो डिफरेंट, जैसे अगर मैं आपको पर्टिकुलरली थोड़ा सा बताऊं तो मेरी कुछ पोस्ट हैं जो कि वायरल भी हुई हुई हैं, सो उससे एक ही होता है कि एक तो आपकी प्रोफाइल एक्टिव रहती है और जो नंबर ऑफ विजिट्स हैं जो लोग आपकी प्रोफाइल को विजिट कर रहे होते हैं तो वो फिर आपके साथ रابطے में रहते हैं। अब जैसे ये एक मतलब आप इट्स अ रैंडम पोस्ट, मैंने आप ही जैसे लोगों से ये इन पेज भी सीख लिया, बाकी स्किल्स भी सीख ली, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपनी पोस्ट खुद ही बनाता रहता हूँ। फॉर एग्जांपल ये मैंने एक लिखा, जिंदगी में जीतने के लिए बहुत दफा हारना पड़ता है, हार का मतलब ये नहीं कि सब कुछ खत्म, हार एक सफर है जो आपको जीत तक पहुंचाता है, लगे रहें डटे रहें एक दिन मेरा अल्लाह आपको जरूर कामयाब करेगा। तो ये मैंने खुद ही सोची और खुद ही मैंने जो है वो आगे पोस्ट इस तरह से जो है वो डाली, इस तरह कुछ रैंडम पोस्ट है चलती रहती है। So I would like to share, ये मेरा एक यूनिवर्सिटी के साथ था लिंक्डइन प्रोफाइल पे, I mean इस तरह ये एक different जो पोस्ट है वो मैंने इसके अंदर जो है वो डाली है। तो इट डिपेंड्स ऑन यू, मेरा ख्याल ये है कि 2 से 3 दिन के बाद आप लोगों को एक्टिवली जो है वो करना चाहिए। इसके अंदर जो पोस्ट के अंदर ना सबसे इम्पोर्टेंट चीज है आपकी टाइमिंग्स, किस टाइम पर आप पोस्ट कर रहे हैं, पोस्ट लगा रहे हैं। अब ज्यादातर जो लिंक्डइन जो लोग यूज करते हैं वो यूज करते हैं ऑफिस टाइम में, ऑफिशियल टाइमिंग्स में यूज करते हैं, तो अब आपने
ज्यादातर जो पोस्ट लगानी है वो ऑफिशियल टाइमिंग्स में ही ऑफिशियल वर्किंग आवर्स में लगानी है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग आपको अप्रोच कर सके। अच्छा मैं कनेक्शंस की बात कर रहा था, तो हमारे यहाँ ना पाकिस्तान में कुछ लिंक्डइन इन्फ्लुएंसर्स हैं, उन लोगों के साथ आप कनेक्ट करें, जैसे सोहेब हसन को अगर आप ढूंढेंगे, सोहेब हसन है यहाँ पे, वो आ सकते हैं, और अच्छे अच्छे जो लोग हैं जो कि इन्फ्लुएंसर्स हैं लिंक्डइन के, तो आप उनको ऐड कर सकते हैं। इन्हीं चीजों के ऊपर अगर आप फोकस करेंगे तो मेरा ये ख्याल ये है कि आपको ज्यादा मुश्किल नहीं होगी। और ये मैं आपको एक चीज ये बता दूं कि लिंक्डइन अगर आप अपने प्रोफाइल अच्छी बना लेंगे, प्रोफेशनल प्रोफाइल अगर आप अपनी बना लेंगे तो आपको ज्यादा मुश्किल नहीं होगी जॉब ढूंढने में, आप जॉब आई थिंक दैट इजीली जो है वो आपको मिल जाएगी, लेकिन आपका प्रोफाइल जो है लिंक्डइन पे वो इंपॉर्टेंट है। एक चीज और मैं आपको ये भी बताता चलूं कि आने वाले टाइम में जो सीवीज और रेज्यूमेज हैं शायद वो इतने इंपॉर्टेंट रोल प्ले ना करें। अभी भी मैं ये देखता हूँ बहुत सारी पोजीशंस पे लोग जो है वो अपने लिंक्डइन की प्रोफाइल सबमिट करते हैं। अच्छा आप कर क्या सकते हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो ये है कि अगर आप व्यू प्रोफाइल और इस पे क्लिक करते हैं और अगर आप आते हैं इस सेक्शन पे, ये देखें हाँ इस पे मोर पे अगर आप आएंगे तो बिल्ड अ रेज्यूमे, यहाँ पर वो एक ऑप्शन देता है कि मेरी प्रोफाइल को कन्वर्ट करो सीवीज के अंदर। तो अगर आप इस तरह करते हैं अपलोड भी कर सकते हैं यहाँ से, क्रिएट फ्रॉम प्रोफाइल वो भी आप कर सकते हैं। तो ये मैंने लिखा तो उसने जो है ये मेरा एक सीवी जो है वो बना दिया, तो यहाँ से मुझे भी डिफरेंट जो थर्ड पार्टी जो एचआर के लोग हैं वो अप्रोच करते हैं ये जी की ये क्या। तो ये एक रेज्यूमे ऑलरेडी जो है वो आपका यहाँ पर बन सकता है। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, सेव टू पीडीएफ, आपकी जो प्रोफाइल है वो आप उसको एज ए पीडीएफ भी आप जो है वो कर सकते हैं। तो इस तरह का कुछ सीवी जो है वो आपका बन सकता है। आई वुड रिक्वेस्ट के आपका जो फॉर्मेट है, मुझे यकीन है कि आपका यूएमटी का कोई फॉर्मेट चल रहा होगा, तो आप उसके अंदर ही उसको प्रोफाइल जो अपनी जो है उसको अपडेट करें। मतलब डिफरेंट यूनिवर्सिटीज का मैंने देखा है कि वो उनका एक फॉर्मेट होता है उसके ऊपर देखें। और एक और मैं कहने चलूँ कि समटाइम हमें ये भी एक्सपीरियंस होता है एज ए एच आर और एज ए रिक्रूटर के जी के एक ही सीवीज के अंदर वही डिटेल आ रही होती है, मोबाइल नंबर चेंज होता है, नेम चेंज होता है। कई दफा तो ये भी देखा गया है कि एक ही ईमेल एड्रेस 7-8 जगहों पे आ रहा होता है, तो एक ही ग्रुप ने वही ईमेल एड्रेस डाला होता है, वही ऑब्जेक्टिव अपना डाला होता है जो भी है। तो आपने कोशिश ये करनी है कि डिफरेंट चीजें जो है वो डालनी है। अच्छा नीचे अगर आप देखें तो ये एजुकेशन के अंदर आपको जैसे मेरे नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी का आ रहा है, स्पिरिट का आ रहा है, मोर गार्डन गवर्नमेंट कॉलेज का आ रहा है, तो ये आपने इसके अंदर सारी चीजें जो है वो डालनी है। आल्सो वर्किंग एट द बोर्ड ऑफ ट्रस्टी लाहौर एचआर फोरम के साथ, तो ये मैंने अपनी जो चीजें हैं ये डाली हुई है। अगर आप नीचे आएंगे तो ये देखेंगे ये स्किल्स एंड एंडोर्समेंट। अब मेरी जो स्किल्स हैं, अब इसके अंदर अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोगों ने मुझे जो है वो एंडोर्स किया हुआ है जो कि मेरे साथ ऐड है। तो आपने अपनी जो स्किल्स है ना वो इसके अंदर डालनी है। अब आप एज ए फ्रेश ग्रेजुएट देखें कि आपकी कौन सी स्किल्स, जैसे एचआर की अगर हम बात करें तो एचआर में लोगों की कम्युनिकेशन स्किल्स, एनालिटिकल स्किल्स, तो आप एज ए फ्रेश ग्रेजुएट आइडेंटिफाई करें कि यार मेरी कौन सी स्किल्स है। तो अगर आप इसके ऊपर आए ऐड न्यू स्किल के ऊपर तो ये डिफरेंट आ रही होंगे, जैसे मैंने कम्युनिकेशन मैनेजमेंट स्ट्रेटजी इंटरपर्सनल स्किल्स अपने से रिलेटेड जो है वो डाली है। तो आप भी जो है वो स्किल्स इसके आ सकते हैं और फिर अपने जो आपके क्लास फेलोज हैं उनको आप ये कह सकते हैं कि आप उन्हें इंडोर्स करें, क्योंकि जब रिक्रूटर आता है तो वो ये भी देखता है यार कि इसको किन किन लोगों ने जो है वो इंडोर्स किया हुआ है। अच्छा आप इंडोर्समेंट के बाद अगर हम बात करें तो ये आता है नीचे रिकमेंडेशन। अच्छा ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब मेरी जो टोटल रिकमेंडेशन जो मुझे आ रही है वो 84 है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल एक मेरे कुलीग हैं, उन्होंने मुझे ये रिकमेंडेशन दी। रिकमेंडेशन में आप इंडोर्स करते हैं, आप जरा डिटेल में जाके बताते हैं कि जी मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कि हसन रजा इज अ वेरी डिसिप्लिन्ड प्रोफेशनल, ऑलवेज हैव अ टीम सेंट्रिक एटीट्यूड। तो इस तरह की चीजें जो है वो कर सकते हैं। अब जैसे मैं आपको थोड़ा सा बताऊँ, सलमा मकसूद मेरी अच्छी दोस्त सीनियर,
एचआर मैनेजर थी मैकडॉनल्ड्स पे, इस तरह जो डिफरेंट लोग हैं वो आ रहे हैं। अच्छा, अब रिक्रूटर करता क्या है, वो रिकमेंडेशंस चेक करता है, वो ये देखता है यार इसको किन किन लोगों ने रिकमेंड किया होगा। अब हो सकता है कि उसका कोई कॉन्टेक्ट निकला है, और वो क्या करे, फॉर एग्जाम्पल यहाँ से अगर हम बात करें सलमा की, लेट्स सपोज वो देखे यार ये म्यूचुअल कनेक्शन में सलमा भी आएगा, तो अगर मैंने हसन की प्रोफाइल देखनी है तो बहुत सारे जो रिक्रूटर हैं कुछ इनफॉर्मल सी फीडबैक ले लेते हैं कैंडिडेट का, यार ये कैसा है, मतलब किस तरह से है। तो आपकी जो रिकमेंडेशन है, जब वो यहाँ पर पढ़ के भी देख रहा होगा तो जरा फिर उस जाके उससे पूछ भी लेगा, वेट भी कर लेगा, यार अच्छा आप बताएं ये बंदा कैसा है, मतलब ठीक है। अच्छा, अब नीचे जो चीजें आ रही है, ये मेरी अकॉम्प्लिशमेंट्स तो कुछ मैंने पब्लिकेशन दी है, वो आप इसके अंदर डाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे पैसे की अहमियत, मैंने एक आर्टिकल लिखा वर्क प्लेस सैनिटी में, और डेली नई बात के लिए मैंने कुछ आर्टिकल लिखे, मैनेजर टुडे के लिए रिक्रूटमेंट प्रैक्टिसेस इन पाकिस्तान वो मैंने लिखा। ये मेरे कुछ इंटरेस्ट हैं जो कि मैंने डिफरेंट ग्रुप्स ज्वाइन किए हुए हैं, उसके अलावा जो है वो डिटेल में ये है। अच्छा, अब अगर आप बात करें जो हमारे यहाँ डिफरेंट जो है, ये बड़े इम्पोर्टेंट हैं कि हमने ग्रुप्स जो हैं वो कौन कौन से ज्वाइन करने हैं। अब जैसे मैं आपको ये बताऊं कि मैं ये ग्रुप चला रहा हूँ लाहौर ह्यूमन रिसोर्स फोरम, लेट्स सपोज, तो अब मैं यहाँ पे आपको रिसर्च आ रहा होगा कि देखिए जी मैंने कौन कौन से ग्रुप्स को मेरी एक्टिविटीज क्या हैं, तो वो यहाँ पर आ जाता है। आप लोगों का आई डोंट नो कि आप लोगों का जो कोई ग्रुप जो है वो लिंक्डइन का बना हुआ है या नहीं बना हुआ यूएमटी का। जी, एनीवन, मैं पूछ रहा हूँ आप लोगों का लिंक्डइन का ग्रुप बना हुआ है कि नहीं, आई मीन स्टूडेंट्स का या कुछ इस तरह से। हेलो, यूएमटी का अपना ऑफिशियल पेज है लिंक्डइन का। हाँ, देयर इज अ डिफरेंस, ऑफिशियल पेज जो है वो तो एक डिफरेंस है, मतलब अब हो सकता है फॉर एग्जांपल हम एक एक्टिविटी ये भी करा सकते हैं कि लिंक्डइन ग्रुप जो है वो हम बना सकते हैं, उसके अंदर जो डिफरेंट एचआर के लोग हैं उनको भी ऐड कर सकते हैं, ताकि कोई किसी को कोई सपोर्ट की जरूरत हो। मैंने देखा दो तीन यूनिवर्सिटीज लास्ट टाइम मैंने जिन लोगों के साथ सेशन किए हैं उन्होंने भी कुछ ग्रुप्स जो हैं वो लिंक्डइन पे बनाए हुए हैं, और वो लोग उस तरह से वहाँ पे कॉरेस्पॉन्डेंस भी कर रहे हैं, कुछ प्रोफेशनल्स को भी उन्होंने उसमें ऐड किया हुआ है। आई थिंक वन यूनिवर्सिटी इज डूइंग वन काइंड ऑफ मेंटोरशिप प्रोग्राम जिसके अंदर ये सारी चीजें जो है वो कर रहे हैं। सो अभी हमारे पास 15 मिनट है, 15 मिनट्स, तो मैं ये चाहूंगा कि आप लोगों के कोई क्वेश्चन हैं तो वो आप लोग जरा प्लीज पूछे, और हम फिर उस पर कोई और डिस्कशन कर सके। मेरे ख्याल में अभी तक तो मैं जो लिंक्डइन की जो चीजें थी जो कि ज्यादातर जो इम्पोर्टेंट है वो मैंने आप लोगों को बता दी है, तो वो इसी तरह से है। प्रोफाइल आपका बड़ा बेहतर होना चाहिए, बड़ा प्रोफेशनल होना चाहिए, क्रिस्पी होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए, वो चीज लिखे जो चीज आप आगे जाके बता भी सकें। अगर आपने कॉपी पेस्ट कर दिया है और आपने गूगल से उठा लिया है, आपने यहाँ लिख दिया है और जब आपको इंटरव्यू ने वो पूछा है तो आपको नहीं आएगा, तो फिर उसको पता चल जाएगा यार ये कॉपी पेस्ट है। और माजरत, कुछ जगहों पे मैंने देखा भी है कि हमारे यहाँ जो ज्यादातर फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं वो कुछ जगहों पे मैंने देखा है कि वो कॉपी पेस्ट करते हैं, इवन के ऑब्जेक्टिव्स कॉपी पेस्ट हो रही हैं, ईमेल्स जो हैं वो कॉपी पेस्ट हो रही हैं, तो बहुत सारी चीजें जो हैं वो देख रहे हैं। तो आपने जी जी प्लीज जो आपने लिखना है, जो आपने इवन के कॉपी पेस्ट भी करना है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि मैं क्या लिख रहा हूँ। जी जी, कोई क्वेश्चन पूछना चाह रहा है। अच्छा सर, अभी आपने बहुत अच्छी बात की है, जो अभी आप कह रहे थे कि आप वही चीजें मेंशन करें जो आपको आती हों, तो जो हमारी लिंक्डइन प्रोफाइल होती है वो भी सेम होनी चाहिए जैसे हमारा सीवी होता है। और सेकंड एक चीज और है कि अभी मैं आपके कनेक्शंस देख रही थी, जैसे आपके तो माशाल्लाह 500 प्लस कनेक्शंस है, अब फ्रेश ग्रेजुएट्स के अगर सपोज 50 हैं या 100 हैं तो उसका क्या कितना इम्पैक्ट होता है उनकी प्रोफाइल पे। देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट जो आप जब स्टार्ट करते हैं ना, जब मैंने अपना प्रोफाइल स्टार्ट किया था तो एकदम से कनेक्शंस आपके बढ़ेंगे नहीं, आपको टाइम लगेगा।
तो आपको टाइम चाहिए होगा. आपके लिए इम्पोर्टेंट ये है फ्रेश ग्रेजुएट्स के लिए कि किन किन बंदों को मैं टारगेट करूँ, मेरे कौन से कनेक्शंस होने चाहिए थे. जब मैंने स्टार्ट किया था तो मेरे मेंटोर ने मुझे ये बताया और मुझे ये सिखाया कि यार देखो जो तुम्हारी टारगेट मार्केट है तुम उनको अप्रोच करो. तो मैंने क्या किया, मैंने एचआर के लोगों को ऐड करना स्टार्ट किया एचआर में. फिर मैंने ये देखा यार मेरा रिक्रूटमेंट में है इंटरेस्ट, तो मैंने रिक्रूटमेंट के लोगों को ऐड करना स्टार्ट किया. फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने, मेरे जो कॉन्टेक्ट थे वो काफी देर के बाद बढ़े थे. और मेरे कॉन्टेक्ट 5,000 नहीं है, मेरे जो कॉन्टेक्ट है वो 35,000 और आई थिंक 36,000 से ऊपर है. और मेरे जो फॉलोअर्स है वो सब, आप अगर यहाँ पर देखेंगे तो मैं आपको डिटेल में थोड़ा सा बता देता हूँ कि यहाँ पर आ रही होगी डिटेल. ये देखिए 35,315 फॉलोअर्स हैं. ये आपको मेरे फॉलोअर्स बता, अच्छा 5,000 कुछ अमाउंट जब होती है वो कनेक्शंस की तो फिर आप ऐड नहीं कर सकते हैं. अभी भी अगर आप देखें तो ये मुझे जो है ये रिक्वेस्ट आई हुई है 146 के करीब, तो मैं इनको ऐड नहीं कर सकता क्योंकि लिमिटेशंस हैं लिंक्डइन की, कि वो ये करता है कि वो आपको फिर अलाउ नहीं करता है. तो फॉलोअर्स फिर वो जो मुझे ऐड करेगा वो कन्वर्ट हो जाएंगे फॉलोअर्स में. सो ये एक है. तो आपके लिए इम्पोर्टेंट ये है कि अभी आप अपना प्रोफाइल बनाएं, आहिस्ता आहिस्ता अपने टारगेट मार्केट देखें किस तरह से है. यार आप अपने जो यूनिवर्सिटी के लोग हैं जो बच्चे हैं वो आपस में एक दूसरे को कनेक्शन साथ ऐड करें. इनिशियली रिक्रूटर इतने कनेक्शंस नहीं देखता फ्रेश ग्रेजुएट के, वो ये देखते यार कि इसका कॉन्टेंट क्या है, जो इसने अंदर चीजें डाली है, जो इसने अंदर जो डाली वो प्रोफेशनल लग रही है या नहीं लग रही, कहीं से कॉपी पेस्ट लग रहा है कि नहीं लग रहा. तो अगर आप ये देखें कि ये चीजें आप करेंगे तो बड़ा, अगर आप कॉपी करेंगे और गूगल पे जाके वो उसको लिख के देखेगा तो उसको पता चल जाएगा ये क्या है. तो आपका फोकस जो होना चाहिए वो एक ओरिजिनल क्रिस्पी अपने लिंक्डइन की प्रोफाइल के ऊपर होना चाहिए. आप सिंपल लिख दें कि जी मेरा ऑब्जेक्टिव ये है, आई वांट टू बिकम अ टॉप नॉच एचआर प्रोफेशनल, नो प्रॉब्लम, उसको अच्छा लगेगा. लेकिन लिखे वो जो जी सॉरी आपकी आवाज कट रही है बेटे, मुझे आवाज नहीं आपकी आ रही है. Sorry, your voice is breaking. मुझे आवाज नहीं आ रही आपकी, दोबारा बताएंगे आप जी? I can't hear you. Your voice is breaking. Voice is not audible. दोबारा बताएंगे बेटे आप? अस्सलाम वालेकुम. हेलो आयशा, आई थिंक आपकी आवाज नहीं आ रही, तो आप ऐसे करो आप चैट में ड्रॉप कर दो अपना क्वेश्चन, तो वहां से पढ़ के आंसर कर देते हैं आपको. जी आई एम सॉरी माय इंटरनेट वाज डाउन, सॉरी जी, कम अगेन प्लीज. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. जी बेटे. जी सर, मेरे दो क्वेश्चंस हैं आपके पूरे लेक्चर जो है आपने दिया है उसके रिलेटेड दो सवाल है. मेरे पहला सवाल ये कि मतलब प्रोफाइल तो सेटअप कर ली हमने सारी और वी मेड इट प्रोफेशनल लुकिंग एंड ऑल दैट, बट इफ अ कंपनी और एन एम्प्लॉय अप्रोचेस अस थ्रू मैसेजेस और वट एवर रिक्रूट करना चाहें एंड ऑल दैट, तो उस कंपनी के बारे में मतलब डज दिस मैटर के शुड आई बी कंसर्न कि वो जेन्युइन कंपनी है कि नहीं, मतलब हाउ वुड आई नो कि इट्स अ जेन्युइन कंपनी और अ जेन्युइन पर्सन. मुझे आपकी आवाज सही तरह से नहीं आ रही है, प्लीज आप दोबारा से बताएंगे. प्लीज आपकी आवाज कट रही है, ब्रेक हो रही है. कैन यू प्लीज कम अगेन. मैं पूछ रही हूँ कि प्रोफाइल तो हमने सेटअप कर ली सारी एंड ऑल दैट, बट इफ अ कंपनी और एन एम्प्लॉय अप्रोचेस अस रिक्रूट करने के लिए, तो शुड आई बी कंसर्न या डज दिस मैटर के हाउ वुड आई नो कि दिस
person or company, whoever is approaching me, is a genuine person, ya us company ke bare mein hum kaise jaan sakenge ki ha ye genuine company hai, and matlab does this matter? अच्छा, मुझे आपकी आवाज कटी है, तो अगर आप थोड़ा सा लिख दें, आई मीन चैट में अगर आप लिख दें। अच्छा, तो सर मैं आपको बता देती हूँ उसका क्वेश्चन। हाँ, मेरी आवाज आ रही है आपको? सादिया, मुझे ना आवाज ठीक नहीं आ रही। आई डोंट नो व्हाट इज द रीजन, आई मीन माय नेट इज डाउन, मे बी मोस्ट प्रोबब्ली। जी, अब आ रही है आपको मेरी आवाज? हेलो, आप लोगों को मेरी आवाज ठीक आ रही है? कैन यू हियर मी? Yes, I can hear you. आपकी आवाज बिल्कुल ठीक आ रही है। आपकी बिल्कुल क्लियर है। आपको मेरी आवाज आ रही है? जी, can you hear me? मेरी आवाज आपको ठीक आ रही है? मुझे आप लोगों की आवाज ठीक आ रही है। Can you hear me? Hello. Hello, sir. Can you hear me? Yeah, I can hear you, लेकिन आवाज आपकी कट रही है, distortion हो रही है। I don't know, मेरे नेट का मसला क्या है? जी जी, प्लीज दोबारा बताइएगा सादिया, कुछ आप पूछ रही थी। अभी एक क्वेश्चन भी आया था आयशा बेग का, I think शायद। हाँ जी, वही मैं आपको आयशा बेग का ही क्वेश्चन का बता रही थी कि she was asking कि अगर अब मैंने अपनी प्रोफाइल तो सेटअप कर ली हुई है, तो अगर कोई कंपनी मुझे अप्रोच करती है तो मैं कैसे कन्फर्म करूँ कि वो क्रेडिबल कंपनी है, और जो जिस पर्सन ने मुझे कॉन्टेक्ट किया है वो ही इज द राइट पर्सन, तो ये चीज मैटर करती है हमारे लिए या नहीं करती है? अच्छा, मैंने मुझे आवाज आती नहीं, लेकिन एलिश्पा का ही आया है कि मैम देयर इज एन ऑप्शन ऑफ इंडस्ट्री, सो देयर आर मेनी ऑप्शन रिलेटेड टू आवर फील्ड, हाउ कैन वी सिलेक्ट अ राइट इंडस्ट्री? ये एक क्वेश्चन है। अच्छा, सलाह, मैं मुझे आवाज आप लोगों की नहीं आ रही, लेकिन मेरा ख्याल है कि आप लोग मेरी आवाज सुन सकते हैं। अगर आप सुन सकते हैं तो मुझे जरा लिख के बता दें, या थोड़ा सा बता दें, क्योंकि आई कांट हियर यू। अभी सादिया भी कुछ कह रही थी, तो मुझे आवाज जो है वो ओके, ठीक है, ओके ओके ओके, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके ओके ठीक है, थैंक यू थैंक यू। अच्छा, तो जो सबसे एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आया है, और वो ये है कि जी सर, आई हैव अ क्वेश्चन दैट व्हाई डिड रिक्रूटर टेल अस दैट व्हाई दे रिजेक्टिंग द प्रोफाइल्स। अच्छा, इसके अंदर ये है, सलामत का एक कंसर्न ये था कि जी के जो रिक्रूटर्स हैं वो हमें रिप्लाई क्यों नहीं करते। अच्छा, असली तौर पे रिप्लाई तो करना चाहिए, और लेकिन बात ये है कि हमारे यहाँ ना वो जो सलामत, एक मसला ये है कि हमारे यहाँ डिमांड और सप्लाई का ना बड़ा इशू, हमारे यहाँ नौकरियाँ कम है और कैंडिडेट्स बहुत ज्यादा है। अगर एक मैं जॉब लगाऊंगा तो मुझे एवरेज सीवी जो है, एवरेज सीवी, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द टेक सेक्टर, आई एम टॉकिंग अबाउट द नॉन टेक के अंदर मुझे बहुत सारे सीवीज आते, बहुत सारे रेज्यूमेज आते हैं, तो हर एक को रिप्लाई करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन मैंने यह देखा है कि अभी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन में एप्लीकेशन ट्रैकिंग सिस्टम्स होते हैं, ATS, तो लोग जो हैं वो उसके थ्रू एक ऑटो रिप्लाई जो है वो भी लगा देते हैं। सो यस, करना चाहिए, लेकिन समहाउ आई थिंक दैट ये नहीं हो रहा, लेकिन करना चाहिए। आपको रीजन मैंने बता दिया कि रीजन क्या है। अच्छा जी, अलिश्पा का था, सर एज वी आर फ्रेश एंड वी हैव नो एक्सपीरियंस, सो विल वी गेट अ जॉब ऑप्शन विदाउट एक्सपीरियंस? जी बेटा जी, बिल्कुल आपको जॉब जो है वो मिल सकती है। अगर आप देखें, मेरी एग्जांपल लें, अपने जो जो आपके जो करीबी हैं उनकी एग्जांपल लें, तो हम सब ने पहले एज ए फ्रेश ग्रेजुएट ही स्टार्ट किया था, और फ्रेश ग्रेजुएट स्टार्ट करने के बाद ही एक्सपीरियंस है। तो जो आज आपको ये 16 साल का जो मेरा सफर नजर आ रहा है, तो ये जब मैंने स्टार्ट किया तो मैं भी फ्रेश ग्रेजुएट था। कुछ चीजें मैं आप लोगों को ये बताना चाहूंगा। देखें, ये नहीं हो सकता कि आप पहले दिन ऑफिस में आ जाएं, और हम एक्सपेक्ट ये करते हैं माजरत के साथ, हालांकि मैं बहुत बड़ा सपोर्टर हूं और मैं सपोर्ट करता हूं फ्रेश ग्रेजुएट्स को, लेकिन कुछ जगहों पे ये देखा गया है कि हमारा फ्रेश ग्रेजुएट है वो ये सोचता है कि यार मैंने इतने टाइम स्पेंड कर लिया है, MBA कर लिया, ये चीज कर लिया, तो मैं आऊंगा ऑफिस में, और ऑफिस में एक बड़ा सा कमरा होएगा और एक ऑफिस बॉय होएगा, और उसके बाद
मेरे पास बेल होगी और वो मैं बजाऊंगा, उसके बाद वो अंदर आएगा, मैं सबको जाओ कॉफी लेकर आओ, ये सारी चीजें इस तरह से करो, ये आपको स्टार्ट भी नहीं मिलेगा, ये आपको स्टार्ट बिल्कुल नहीं मिलेगा, ये मैं आपको क्लियर कट बता रहा हूँ, ये इस पे लगेगा आपका टाइम, इस पे आपको मेहनत करनी पड़ेगी, इसमें आपको जो है थोड़ा फोकस ज्यादा बढ़ाना पड़ेगा। अच्छा, एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है कि स्टार्ट में जो आपका करियर है ना, आपने अपने काम के लिए, करियर के लिए काम करना है। लोग क्या करते हैं, मुझे इतनी सैलरी मिलेगी तो फिर मैं जाऊंगा या जाऊंगी, अगर मुझे सैलरी नहीं मिलेगी तो फिर मैं नहीं जाऊंगा। सो सबसे इंपॉर्टेंट इज योर, जो भी आप काम कर रहे हैं तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जॉब आपको बिल्कुल मिल जानी है। जी, अगला क्वेश्चन है सादिया मलिक का क्वेश्चन है कि सर व्हाट इज इट। जी बिलाल सर, आपने पहले कहा था कि एक रिक्रूटर के, सर मैंने कुछ पूछा था, होते हैं एक सीवी को देखने के लिए, ये मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही है, तो कैन यू प्लीज राइट डाउन इन द चैट सो आई कैन आंसर अकॉर्डिंग। आवाज नहीं आ रही मुझे आपकी, आई डोंट नो व्हाट इज द इशू। स्टूडेंट्स, आप अपने क्वेश्चंस जो है वो चैट बॉक्स में ड्रॉप कर दें और सर हसन जो है आंसर कर देते हैं। जी सॉरी, आई कांट हियर यू प्रॉपर्ली, मुझे आवाज नहीं आ रही है आपकी, लेकिन मैं से जी यहां से मैं देख सकता हूं कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो आए हैं। जी असद बिन सुहेल कहे के सर, व्हाट इफ वी अपडेट आवर प्रोफाइल और पोस्ट इन लिंक्डइन व्हिच पीपल आर नोटिफाइड अबाउट योर पोस्ट और प्रोफाइल। सर आई एम नॉट गेटिंग योर क्वेश्चन, क्या आप ये पूछना चाह रहे हो, व्हाट इफ टू अपडेट आवर प्रोफाइल पोस्ट इन लिंक्डइन व्हिच पीपल आर नोटिफाइड अबाउट योर पोस्ट। हाँ, जो लोग आपके कनेक्शन में एड होंगे वही उन लोगों के पास ही आपकी जो है वो पोस्ट जाएगी, लेकिन इसके अंदर एक प्राइवेसी भी होती है, जिस तरह फेसबुक पे आपको नजर आ रहा होता है तो वो आपको बताता है कि जी आपने कनेक्शंस किन किन कनेक्शंस को भेजना है, उसके अंदर वो डिफरेंट कैटेगरीज जो है ना वो आ रही होती हैं। बेटे ये जो औसाफ अली आमिर का क्वेश्चन है, सर व्हाट शुड वी राइट इन आवर स्किल सेट एंड शुड वी मेंशन इंटर्नशिप। तो ये बिल्कुल, हाँ आप इंटर्नशिप का जो है ना उसके अंदर मेंशन कर सकते हैं, और जो स्किल्स हैं वो आपने अपने बारे में खुद बतानी है कि वो कौन सी स्किल्स हैं और क्या होंगी। फॉर एग्जांपल आप ये बता सकते हैं कि अगर आप कम्युनिकेशन स्किल्स में अच्छे हैं तो आप कम्युनिकेशन स्किल्स का लिखें, अगर आप एनालिटिकल स्किल्स में अच्छे हैं तो आप बिल्कुल लिखें। डिफरेंट स्किल्स जो है अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएंगी, आपने वो लिखनी स्किल्स है जो आप आगे इंटरव्यू में जाके उसको बता भी सकें, तो वो स्किल्स आप उसके अंदर लिख सकते हैं। डिफरेंट स्किल्स आपको गूगल पे जब आप जाएंगे सर्च करेंगे तो मिल जाएंगे। जी मेरा टाइम मेरा ख्याल 1 घंटा पूरा हो गया, अगर आप लोगों का कोई और सवाल भी है तो आई कैन टेक। एक मोहम्मद रिजवान फरीद का है, सर आर सोसाइटी प्रेफर अ रेफरेंस और फेवरेटिज्म और समथिंग। अच्छा रिजवान, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक, इस पे तो मैं घंटों बल्कि काफी बोल सकता हूँ। देखो मैं आपको पहले भी आप लोगों को बताया और आज मैं फिर दोबारा कह रहा हूँ, मेरा यूट्यूब पे अगर आप जाएंगे पेपटॉक पाकिस्तान तो आप सर्च करेंगे तो आपको मेरी वीडियो भी मिल जाएगी। आपके लिए इम्पोर्टेंट है कि आपका रेफरेंस सिर्फ एक जात है, वो है अल्लाह ताला की जात, उसके अलावा कोई जात आपका रेफरेंस नहीं है। मेरे भाई और मेरी बहनों, ये बात जहन में रखें कि, और ये जो आप बता रहे हैं ना कि जी इन आर सोसाइटी फेवरेटिज्म और समथिंग, देखिए बात ये है कि इट्स अ पार्ट ऑफ लाइफ, आपको उसको फेस करना है या उसको रिप्लेस करना है, बड़ी सिंपल सी बात है। आप किस तरह से उस सिचुएशन को उस सिचुएशन में रिएक्ट करते हैं ये इंपॉर्टेंट है। आपके पास नौकरी नहीं है ना, व्हाट आर द अल्टरनेटिव्स। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हम अल्लाह ताला की जात से राबता करें, हम कुरान पाक पढ़ें, हम नमाज पढ़ें, हम दुरूद शरीफ पढ़ें। हम भूल जाते हैं, हम लोगों के पीछे भागना शुरू कर देते हैं, तो जिस जात ने हमें देना है हम उससे राबता ही नहीं करते। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें आपके लिए हैं। आप अपना ऊपर काम करें, सेल्फ रिफ्लेक्शन की, याद लेट्स सपोज
मेरी चीजें ठीक नहीं हो रही, क्या भाई मेरे सीवी में मसला है, मेरे और किसी चीज में मसला है, तो लेट मी करेक्ट दैट, और फिर उसको ठीक करें। हम क्या करते हैं, हमने इंटरव्यू दिया, इंटरव्यू में उस ऑर्गेनाइजेशन ने मुझे सिलेक्ट नहीं किया या मुझे कॉल नहीं आई, तो मैंने ये देखा कि हमारा फ्रेश ग्रेजुएट, जो कि मैं कुछ हद तक ये चीजें ठीक भी है कि हमें इस टाइम नौकरी नहीं है, तो फ्रस्ट्रेशन जो है वो आ जाती है, तो हम क्या करते हैं फ्रस्ट्रेशन में जाके उस इदारे के खिलाफ पोस्ट लगा देते हैं लिंक्डइन पे। जब वो पोस्ट हम लगाते हैं तो हम क्या करते हैं, अपना दरवाजा तो हमने बंद कर लिया उस ऑर्गेनाइजेशन के लिए, हमने अपनी यूनिवर्सिटी के बाकी स्टूडेंट्स के भी दरवाजे बंद कर दिए। तो आपने कोई भी ऐसी नेगेटिव पोस्ट किसी भी इदारे के बारे में नहीं लगानी है। आपका अगर बहुत दिल कर रहा है, जो कि हमारा अक्सर दिल करता है कि यार हम कोई ऐसी चीज लगाएं जो कि वायरल हो और ये सारी चीजें कॉन्ट्रोवर्शियल हो, ये हो, पहली चीज तो आपको ऐसे एहतियात करनी है, इज्तनाब करना है। अगर बहुत दिल कर रहा है तो कंपनी को मेंशन करने की जरूरत नहीं है, आप अपना एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं कि जी इस तरह से ये सारी चीजें हो रही है और मैं ये देखता हूं, मैंने मेरा ये एक्सपीरियंस है, और जब आप शेयर करें उसके साथ अपना सोल्यूशन भी दें, मुझे लगता है कि ये इस तरह करना चाहिए था। जी अच्छा हसन सर, एक लास्ट क्वेश्चन है, उसके बाद विल क्लोज द सेशन। बिलाल खान इज आस्किंग दैट व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन लिंक्डइन प्रीमियम अकाउंट एंड हाउ स्ट्रॉन्गली यू रिकमेंड इट। सॉरी मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही है, मुझे लगता है कि शायद कोई नेट का मसला है, मुझे आवाज मेरी आवाज आप लोगों को ठीक आ रही है लेकिन आप लोगों की नहीं आ रही आवाज, तो मुझे अगर आप लोग लिख के कुछ बता दें तो मैं आपको रिप्लाई कर सकूं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैन यू हियर मी? Manur, I can't hear you. I can't hear you. Sorry. Sir, मैंने message type भी कर दिया है. Can you hear me? Hello. जी सादिया, आपको मेरी आवाज आ रही है? मुझे आप लोगों की आवाज जो है वो नहीं आ रही है। अच्छा, अलिश्वा का एक क्वेश्चन था कि सर डिफरेंस बिटवीन प्रीमियम एंड सिंपल अकाउंट। अच्छा, प्रीमियम अकाउंट में डिफरेंट किस्म की जो फैसिलिटीज हैं वो अवेलेबल होती हैं। तो प्रीमियम अकाउंट इट्स अ पेड अकाउंट, उसमें दो तीन फीचर्स, बल्कि दो तीन काफी ज्यादा फीचर्स उसके अंदर हैं। मैंने अभी तक प्रीमियम अकाउंट यूज नहीं किया है, मैंने सो मुझे एग्जैक्टली ज्यादा पता नहीं, लेकिन मुझे ये पता है कि फीचर उसके अंदर जो है वो है थोड़े से ज्यादा। So, ये है, मैं तो अपना ये जो मेरा जो नॉर्मल अकाउंट है ये यूज करता हूँ, विच इज वेरी हेल्पफुल। और कोई क्वेश्चन है आप लोगों का? क्योंकि मेरा ख्याल है कि मेरा भी टाइम अप हो गया है, मेरी नेक्स्ट मीटिंग भी है, तो मैं फिर आगे करता हूँ। एंड थैंक यू वेरी मच, आप लोगों का शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा मुझे, आई रियली एंजॉयड द होल डिस्कशन, और जितना सेशन रहा बहुत जबरदस्त रहा। थैंक यू द मैनेजमेंट ऑफ यूएमटी, और अच्छा किया। ये मैंने आपको अपना यूट्यूब का लिंक भेज दिया है, जिन जो लोग सब्सक्राइब करना चाहें वो सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप लोग मुझे लिंक्डइन पे फॉलो कर सकते हैं। अगर कोई क्वेश्चन का आंसर मैं नहीं दे सका तो आप लोग मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, मेरे लिंक्डइन पे मुझे अप्रोच कर सकते हैं। I'm available 24/7, मैं फ्रेश ग्रेजुएट, क्योंकि मैं आप लोगों के दर्द को बहुत अच्छी तरह समझ सकता हूँ, क्योंकि मैं इस टाइम से गुजरा हूँ। तो I'm open, जब भी आपको कोई सपोर्ट की जरूरत हो I'm available, किसी किस्म की कोई रहनुमाई चाहिए हो प्लीज डू कॉन्टेक्ट मी, डू पिंग मी। ज्यादा अच्छा टाइम ये है कि मैं सैटरडे और संडे को ज्यादा टाइम दे सकता हूँ, क्योंकि वो अवेलेबल होता है और मैंने अपने जो है वो सेशंस भी प्लान किए होते हैं। तो अगर आप लोगों को कोई वन वन सेशन चाहिए जिसमें आप समझते हैं कि सर हमें इंटरव्यू टेक्निक्स पे बताएं, हमें सीवी राइटिंग पे बताएं, लिंक्डइन पे बताएं, तो इट्स अ फ्री ऑफ कॉस्ट, आई एम नॉट चार्जिंग एनीथिंग टू एनीवन, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया कि मैं इस पूरे टाइम से गुजरा हुआ हूँ और मुझे अंदाजा है कि जब जॉब नहीं मिलती तो घर वाले क्या ताने दे रहे होते हैं,
और बहने क्या कह रही होती है, भाई क्या कह रहे होते हैं, इवन कि अम्मी अबू क्या कह रहे होते हैं. सो आई डू अंडरस्टैंड. सो आप लोग आई थिंक दैट कि जब इंटरव्यू टेक्निक्स पे और सीवी राइटिंग पे और लिंक्डइन पे उन चीजों पे काम करेंगे, सबसे इम्पोर्टेंट इन द एंड मैं आप लोगों को कहूंगा कि बी कॉन्फिडेंट. लोग बातें करते रहेंगे आपको, लोग कहते रहेंगे यार ये जिंदगी में कुछ नहीं कर सकता. जिस दिन आप इन लोगों को कामयाब होकर दिखा देंगे, जिस दिन आप इन लोगों को कामयाब होकर दिखा देंगे, मैं आपको बता रहा हूं कि यही लोग, जिस दिन आप इन लोगों को कामयाब होकर दिखा देंगे, यही लोग आपकी मिसालें देंगे फैमिली में. तो आपने वेट करना है, आपने अपने टाइम का वेट करना है. इंशाल्लाह वो टाइम आएगा और यू विल बी सक्सेसफुल इंशाल्लाह. दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड. ठीक है, थैंक यू, बाय बाय. थैंक यू सो मच सर.